myself Afsana Begum, faculty of Sri Rawatpura Sarkar, Institute of Nursing, Shahdol. Today my topic is whooping cough or pertussis. So first of all we will discuss about introduction of whooping cough or pertussis. Introduction. Pertussis is also known as whooping cough, is a highly contagious bacterial disease mainly caused by Bordetella pertussis. Pertussis को हम अदर वर्ड्स में वूपिंग कफ भी बोलते हैं और ये बहुत ज़्यादा कंटेजियस डिसीज़ होता है। बैक्टीरिया के कारण कॉज होने वाला डिसीज़ है। जो बैक्टीरिया है बॉर्डेटेला परट्यूसिस, वो परट्यूसिस और वूपिंग कफ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। देन इट इज़ कैरेक्टराइज्ड बाय सीवियर कफिंग स्पेल विच कैन समटाइम्स end in a whooping sound when the person breath in। जो वूपिंग कफ है उसका कैरेक्टरिस्टिक है कि जब कोई पर्सन वूपिंग कफ और परट्यूसिस से सफ़र कर रहा होता है तो जो उसका ब्रीथिंग पैटर्न है एट द टाइम ऑफ एस्पायरेशन और इंस्पायरेशन, उसका जो साउंड है वो वूपिंग जैसा आता है, जिसकी वजह से परट्यूसिस को वूपिंग कफ बोलते हैं। देन वूपिंग कफ इज़ ऑल्सो नोन एज 100 days कफ। वाई? हैबिट पैटर्न ऑफ कफिंग may longer or subsequent week and month, so Chinese call it 100 days cough। जब कफिंग पैटर्न जो है वो बहुत ज़्यादा वीक और मंथ के लिए लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए जब हो जाता है तो एट द टाइम जो चाइनीज़ हैं वो इसे 100 days कफ बोलते हैं। क्लियर? ओके। देन नेक्स्ट टॉपिक इज डेफिनेशन ऑफ परट्यूसिस और वूपिंग कफ। डेफिनेशन: Pertussis is acute highly contagious disease which cause classic spasms of uncontrollable coughing that is violent and persistent, followed by a sharp high pitched intake of air which create characteristic whoop sound। ओके। परटूसिस जो है वो एक्यूट हाईली कंटेजियस डिसीज़ है, बहुत कम समय में बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन को कॉज करने वाला डिसऑर्डर है। और इसमें क्या होता है, अनकंट्रोलेबल कफिंग जो है उसे पर्सन कंट्रोल नहीं कर सकता, एंड वॉयलेंट परसिस्टेंस फॉलोड बाय शार्प, जो साउंड होगा वो बहुत ज़्यादा शोर करने वाला होगा, हाई पिच का होगा, और जो पर्सन है जब वो सांस लेगा तो उसके सांस से वूप साउंड इन अराइज होगी। क्लियर? देन चिल्ड्रन हु हैव टिपिकली इलनेस ऑफ परट्यूसिस ट्राई टू टेक डीप ब्रीथ बिटवीन कफ रिजल्ट इन वूपिंग साउंड। जब कोई बच्चा वूपिंग कफ से सफ़र कर रहा होता है एट द टाइम वो बहुत ज़्यादा डीप ब्रीथ लेने की कोशिश करता है और जिसकी वजह से जो वूप साउंड है वो अराइज होता है, जिसकी वजह से हम परट्यूसिस को वूपिंग कफ भी बोलते हैं। क्लियर? ओके। देन एजेंट्स ऑफ परट्यूसिस और वूपिंग कफ। तो फर्स्ट है बॉर्डेटेला परट्यूसिस। हमने पहले ही बोला है कि जो परट्यूसिस है वो बैक्टीरिया से कॉज होने वाला डिसऑर्डर है जिसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है बॉर्डेटेला परट्यूसिस। देन बॉर्डेटेला के इसमें और भी जो फैमिली है वो है बॉर्डेटेला परट्यूसिस, जिसमें ग्राम पॉजिटिव रॉड शेप का होता है ये, एंड नॉन मोटाइल होता है। देन सेकेंड बॉर्डेटेला परट्यूसिस एंड हेमोफिलस हेमोलाइटिकस एंड एडिनोवायरस एंड ब्रोंकीसेप्टिका, ये सारे परट्यूसिस और वूपिंग कफ के एजेंट्स हैं। एजेंट्स मीन्स कौन कौन सा बैक्टीरिया रिस्पॉन्सिबल होता है वूपिंग कफ को कॉज करने के लिए। देन incubation period of whooping cough. The incubation period is typically 7 to 10 days in infant or younger children, after which there are usually mild respiratory symptoms, mild coughing, sneezing or running nose। जो whooping cough और pertussis है उसका जो incubation period है वो 7 to 10 days का होता है। देन इसमें जो माइल्ड सिम्टम्स है वो हमें देखने मिल सकता है इन्फेंट्स और चिल्ड्रन में, जैसे रेस्पिरेटरी सिम्टम्स देखने मिल सकता है लाइक कफिंग, स्नीजिंग और रैनी नोज। क्लियर? ओके। देन नेक्स्ट टॉपिक है मोड ऑफ ट्रांसमिशन। कौन कौन सा मोड है जहाँ से ट्रांसमिट हो सकता है परट्यूसिस। सबसे पहला है ड्रॉपलेट।
ये ड्रॉपलेट होता है, ड्रॉपलेट, टैनी ड्रॉपलेट दैट कम्स फ्रॉम माउथ एंड रोज इन्फेक्शन पर्सन। अगर कोई पर्सन जो पर्ट्यूसिस या वुपिंग कफ से सफ़र कर रहा है, अगर खांस रहा है या सीख रहा है, उस टाइम पे जो उसके माउथ से ड्रॉप निकल रहे हैं, अगर उसके कांटेक्ट में कोई पर्सन आया तो उससे कॉज हो सकता है, फैल सकता है। देन नेक्स्ट है रेस्पिरेटरी एरोसोल ड्रॉपलेट, है ना। ड्रॉपलेट में रनिंग नोज हो सकता है, स्नीजिंग के टाइम पे निकला हुआ स्लाइवा हो सकता है, या रनिंग नोज, कुछ भी। देन क्लोज कॉन्टैक्ट विथ इन्फेक्टेड पर्सन के साथ अगर क्लोज कॉन्टैक्ट है तो क्रॉस इन्फेक्शन होने के चांसेस बढ़ सकते हैं। देन इट स्प्रेड थ्रू क्लोज कॉन्टैक्ट विथ ओरल सेक्रेशन और रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट, है ना। कैसे स्प्रेड हो सकता है? जब कोई इन्फेक्टेड पर्सन के कांटेक्ट में कोई ऐसा पर्सन है जो ठीक है, वो उसके ओरल सेक्रेशन और रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट के संपर्क में आता है, तो जो पर्ट्यूसिस और वुपिंग कफ है वो इजीली स्प्रेड हो सकता है, स्पेशली व्हेन पीपल आर इन क्लोज कॉन्टैक्ट लाइक लिविंग इन द सेम हाउस with a person who has whooping cough. It can also be spread through the sneeze. Okay, अगर कोई पर्सन है जो वुपिंग कफ से सफ़र कर रहा है और एक ही घर में रह रहे हैं बहुत सारे लोग, तो वो एक पर्सन से दूसरे पर्सन में ट्रांसमिट हो सकता है या होता है। क्लियर? ओके, देख रहे हैं आप इस पिक्चर में ड्रॉपलेट कैसे स्नीज कर रहा है या उसे कफ आ रही है, उस टाइम पे माउथ से जो ड्रॉप्स हैं वो बाहर आ रहे हैं, मीन्स यहाँ पे इस ड्रॉप्स में बैक्टीरिया प्रेजेंट है। ये खांसते वक्त। देन नेक्स्ट टॉपिक हमारा एजेंट्स, ग्रुप एंड सेक्स। कौन कौन सा एज है या कौन कौन सा ग्रुप है जिसमें वुपिंग कफ और पर्ट्यूसिस होने के चांसेस होते हैं? तो फर्स्ट, इट इज़ प्राइमरली डिसीज ऑफ प्री स्कूलर 3 to 5 ईयर एंड मे ऑकर्स इन इन्फेंट्स, न्यूबॉर्न एंड प्रेग्नेंट लेडी। ये प्राइमरली डिसीज सबसे ज़्यादा देखने को इसमें मिलता है 3 to 5 ईयर के जो बच्चे होते हैं उनमें, और इन्फेंट्स में, न्यूबॉर्न में, एंड जो प्रेग्नेंट लेडी है उनमें। ये बहुत इजीली स्प्रेड हो सकता है और इजीली हम देख सकते हैं। Then preschoolers are responsible for about 50% of total case. सबसे ज़्यादा जो चांस है वो प्री स्कूलर चिल्ड्रन में हमें देखने मिल सकता है, एज है 3 to 5 ईयर। Then it is more common in female than the male and single attack confers lifelong immunity. ठीक है, ये सबसे ज़्यादा देखने किस में मिलता है? फीमेल में एज़ कम्पेयर टू मेल। और अगर एक बार किसी को वुपिंग कफ या पर्ट्यूसिस हो जाए उसके बाद ये लाइफ लॉन्ग इम्यूनिटी प्रोवाइड कर देता है। क्लियर? ओके। देन नेक्स्ट है इन्वायरमेंटल फैक्टर। इन्वायरमेंटल फैक्टर में फर्स्ट है पर्ट्यूसिस स्प्रेड थ्रू आउट ईयर बट मोर केसेस फाउंड इन विंटर। सबसे ज़्यादा हमेशा देखने मिल सकता है बट सबसे ज़्यादा देखने का मिलता है विंटर सीजन में। देन ओवर क्राउडिंग प्लेस, ओवर क्राउडिंग मीन्स ज़्यादा भीड़ वाले जगह पे। देन लो सैनिटेशन एरिया, जहाँ पे सैनिटेशन अच्छे से नहीं होगा वहाँ पे भी हम पर्ट्यूसिस के केसेस देख सकते हैं। देन पुअर इन्वायरमेंटल हाइजीन, अगर इन्वायरमेंटल हाइजीन अच्छे से मेंटेन नहीं किया है तो वहाँ पे ज़्यादा चांस होगा। देन पर्सन विच डिक्रीज इम्यूनिटी, अगर किसी पर्सन है उसका लो इम्यूनिटी और ऐसे पर्सन के कांटेक्ट में आ रहा है जो सफ़र कर रहा है वुपिंग कफ से, तो वहाँ पे चांस है कि उसको बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन कॉज हो जाएगा या जल्दी हो सकता है। देन अनइम्यूनाइज्ड पर्सन अगेंस्ट वुपिंग कफ, अगर कोई पर्सन है जो अनइम्यूनाइज्ड है, इम्यूनाइजेशन नहीं हुआ है वुपिंग कफ के अगेंस्ट, तो उसको भी चांस है कि वुपिंग कफ से वो सफ़र कर सकता है। तो ये सब थे हमारे इन्वायरमेंटल फैक्टर। ओवर क्राउडिंग प्लेस, सैनिटेशन अगर अच्छे से नहीं होगा तो, पुअर मेंटल हाइजीन होगा तो, लो इम्यूनिटी होगा या अन इम्यूनाइज्ड पर्सन होगा तो। क्लियर? देन पैथोजेनेसिस ऑफ पर्ट्यूसिस, सबसे पहले ड्यू टू कॉस्टिव एजेंट, है ना, कॉस्टिव एजेंट के कारण होता है।
फिर इसके बाद ये क्या करता है, लाइब्रेट्स नंबर ऑफ एंटीजन एंड टॉक्सिन, है ना, कॉस्टिक एजेंट जो होते हैं वो इंटर करने के बाद बहुत सारे एंटीजन एंड टॉक्सिन को रिलीज करते हैं। देन पैथोलॉजिकल चेंजेस इन द रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, है ना, जिसकी वजह से पैथोलॉजिकल चेंजेस होता है कहाँ पे, रेस्पिरेटरी ट्रैक में, है ना, ड्रॉपलेट या कैसे जैसे मोड ऑफ ट्रांसमिशन हमने पढ़ा उसके थ्रू वो हमारे बॉडी में इंटर किया, इंटर करने के बाद एंटीजन और टॉक्सिन को रिलीज़ किया, रिलीज़ करने के बाद ये क्या होगा, वहाँ पे हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक में पैथोलॉजिकल चेंजेस होंगे जिसकी वजह से इन्फ्लेमेटरी रिस्पांस टू म्यूकोसा एंड सेक्रेशन अपीयर, और इन्फ्लेमेटरी रिस्पांस हम देखेंगे जो म्यूकोसा एरिया है वहाँ पे सेक्रेशन हमें देखने के लिए मिल सकता है। देन लोकल एपिथेलियम डैमेज एंड सिम्टम्स अपीयर, और जिसकी वजह से क्या होगा, लोकल एपिथेलियम जो है वो डैमेज हो जाएगी और हम सिम्टम्स इजीली देख सकते हैं। और लास्ट में पर्ट्यूसिस डिसीज, क्या बोला हमने, ड्यू टू कॉस्टिव एजेंट, जो भी कॉस्टिव एजेंट है वो क्या करेगा, थ्रू द मोड ऑफ ट्रांसमिशन वो हमारे बॉडी में इंटर करेगा, इंटर करने के बाद वहाँ पे एंटीजन और टॉक्सिन को रिलीज़ करेगा जिसकी वजह से रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में पैथोलॉजिकल चेंजेस होंगे। चेंजेस कैसे होंगे, इन्फ्लामेशन होगा और म्यूकोजल सेक्रेशन हमें देखने के लिए मिल सकता है। देन जो वहाँ के आसपास की एपिथेलियम लेयर होगी वो क्या होगी, डैमेज हो जाएगी, और डैमेज होने के बाद सिम्टम्स जो है पर्ट्यूसिस के वो हमें देखने के लिए मिल सकते हैं और पर्सन में भी सफ़र विथ पर्ट्यूसिस डिसीज। क्लियर। देन नेक्स्ट है हमारा स्टेज फर्स्ट, इसमें क्या क्या देखने के लिए हमें कौन कौन से साइन और सिम्टम्स देखने के लिए मिल सकते हैं। स्टेज फर्स्ट में अगर पर्ट्यूसिस है तो फीवर, राइनाइटिस। व्हाट इज राइनाइटिस, राइनाइटिस मीन्स इट इज इन्फ्लेमेशन इन्फेक्शन ऑफ द नोज। देन स्नीजिंग, एनोरेक्सिया, नोजिया, वॉमिटिंग, लैक्रिमेशन, लैक्रिमेशन मीन्स आंसू का आना। देन इरिटेटिंग कफ एट नाइट, है ना, कफ होगा बट नाइट में इरिटेटिंग कफ, बहुत ज़्यादा कफ होगा। ये सारे साइन और सिम्टम्स हमें कब देखने मिलेंगे, स्टेज फर्स्ट पर्ट्यूसिस में। क्लियर। देन इसके अलावा हमें क्या देखने मिल सकता है, प्री ऑर्बिटल ऑर्डिमा, आप देख रहे होंगे आई के पास सूजन, स्वेलिंग जो दिख रही है वो। देन अल्सर ऑफ लिंगुअल फेरेनम, ये देखिए जीभ टंग के ऊपर नीचे क्या दिख रहा है, यहाँ पे अल्सर जैसा दिख रहा है। देन सब कंजक्टाइवल हैमरेज, आइज के पास जो कंजक्टाइवल एरिया है वहाँ पे देख रहे हैं आप पूरा रेड रेड दिख रहा है, क्यों, ड्यू टू हैमरेज। देन वूपिंग कफ, है ना, ऐसे जब हम ब्रेथ करेंगे खांसेंगे तो हमारा जो साउंड होगा वो वूप जैसा आएगा, उसे हम बोलेंगे वूपिंग कफ। देन लास्ट वन हमारा है डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन। डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन मीन्स कौन कौन सा टेस्ट हमें करना है कि जिससे हम पता कर सके कि पर्सन को पर्ट्यूसिस हुआ है या नहीं। तो पर्ट्यूसिस इज़ डिफ़िकल्ट टू डायग्नोस बिकॉज कफिंग में बी ड्यू टू कॉमन कोल्ड और ब्रोंकाइटिस और चेस्ट इन्फेक्शन। पर्ट्यूसिस को डिफ़िकल्ट होता है डायग्नोस करना क्योंकि इसमें जो कॉमन कोल्ड है उसके साइन और सिम्टम्स प्रेजेंट होते हैं और चेस्ट इन्फेक्शन के साइन और सिम्टम्स प्रेजेंट होते हैं। जैसे कॉमन कोल्ड में जैसे रनी नोज, हेडेक और फीवर, कफ, ये सारी साइन और सिम्टम्स पर्ट्यूसिस में भी हमें इजीली देखने के लिए मिल सकता है। देन फिर भी हम डायग्नोस्टिक वेरिएशन में सबसे पहले करेंगे सीबीसी, है ना, सीबीसी कंप्लीट ब्लड काउंट। देन चेस्ट एक्सरे, देन एलाइजा टेस्ट। एलाइजा टेस्ट में हम क्यों कर रहे हैं, टू डिटेक्ट आईजीएम, आईजीजी और आईजीए। क्यों, क्योंकि हमने बोला है कि ये लो इम्यूनिटी की वजह से भी कॉज हो सकता है, तो यहाँ पे हमें एलाइजा टेस्ट करना है जिसमें इम्यूनिटी पावर को चेक करेंगे। देन नोज़ोफेरेंजियल स्वैब, नोज़ोफेरेंजियल स्वैब क्यों कर रहे हैं, बिकॉज हमने क्या बोला है, म्यूकोजा हमें अपीयर हो सकता है और एपिथेलियम जो टिश्यू है वो डैमेज हो सकते हैं, तो उसे चेक करने के लिए हम नोज़ोफेरेंजियल स्वैब, तो रैनी नोज से जो सेक्रेशन निकल रहा है उसे हम चेकआउट करके भी पर्ट्यूसिस चेक कर सकते हैं, डायग्नोस कर सकते हैं। और ये कब करना है, मेनली फर्स्ट स्टेज में, ठीक है। देन चेकआउट करना है रप्चर ऑफ डायफ्राम, रेक्टल प्रोलैप्स तो नहीं हुआ है। देन माल न्यूट्रिशन ड्यू टू वॉमिटिंग, है ना, वॉमिटिंग बहुत ज़्यादा हो रही है तो उसकी वजह से पर्सन कहीं माल न्यूट्रिशन सफ़र तो नहीं कर रहा है, ये चेकआउट करना है।
क्लियर। देन प्रिवेंशन एंड कंट्रोल। तो वुपिंग कफ को हम सिर्फ कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं, विद द हेल्प ऑफ इम्यूनाइजेशन। एक्टिव इम्यूनाइजेशन इज द बेस्ट प्रिवेंटिव मेजर ऑफ पर्ट्यूसिस, जिसमें हम डीपीटी का वैक्सीन देते हैं 0.5 ml IM देते हैं और इसके 5 डोज लगते हैं। डीपीटी का फुल फॉर्म होता है डिप्थीरिया पर्ट्यूसिस टिटेनस वैक्सीन। क्लियर। डीपीटी का जो फर्स्ट डोज है वो 6 वीक में लगता है, डीपीटी का सेकेंड डोज जो है वो 10 वीक में लगता है, डीपीटी का थर्ड डोज 14 वीक में, और डीपीटी फर्स्ट बूस्टर डोज 16 to 18 मंथ में, एंड सेकेंड बूस्टर डोज लगता है 5 ईयर में। क्लियर। इसके अलावा जो जो रिस्क फैक्टर है, लाइक हमने क्या बोला था, पुअर सैनिटेशन है तो सैनिटेशन को अच्छे से करना है। देन अगर पुअर इन्वायरमेंटल हाइजीन है तो हाइजीन मेंटेन करनी है ना। देन इन्फेक्टेड पर्सन से कांटेक्ट नहीं रखना है। ये सारे जो है वो हमारे प्रिवेंटिव मेजर्स हैं एंड कंट्रोल मेजर्स हैं, जिससे हम पर्ट्यूसिस को प्रिवेंट कर सकते हैं। ओके, क्लियर है। अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। थैंक यू।